हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल विशु रैंडम टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एमआई रेडमी एक्सयूमी का अगर आपके पास फ़ोन है तो अगर उसका वॉल्यूम प्लस माइनस पावर ऑन ऑफ स्विच अच्छी तरह वर्क नहीं कर रहा है तो आप उसका फ्लेक्स चेंज करके मोबाइल को पहले के जैसे ओके कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये प्रॉब्लम बहुत से लोगों के साथ होती है। मेरे पास मैसेज आ रहे थे, सर हमें फ्लेक्स चेक करना बताइए, कौन से मॉडल का फ्लेक्स किस टाइप का होता है। तो फ्रेंड्स, मैंने ये वीडियो बनाया है सिर्फ आपके लिए, जिससे आप पहचान सको ये फ्लेक्स इस मॉडल का है। और साथ ही मैंने फ्रेंड्स यहाँ पे सभी एमआई के जितने भी मॉडल हैं उनके फ्लेक्स के बारे में आपको बताया है, किस तरह का फ्लेक्स किस टाइप का आता है। और साथ ही फ्रेंड्स, अगर आपके पास एमआई रेडमी का फ़ोन है, उसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, वॉल्यूम प्लस माइनस अच्छे से वर्क नहीं कर रहे, पावर ऑन ऑफ स्विच अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है, तो आप इस पत्ते को फ्लेक्स को बाई कर सकते हो और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हो और इंस्टाग्राम फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे डीएम कर सकते हो। मैं आपके क्वेश्चन का रिप्लाई दूंगा। और साथ ही फ्रेंड्स, चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड वीडियो इस यूट्यूब चैनल पे लाता रहता हूँ आपके लिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा।
तो फ्रेंड्स आपने देखा मैंने MI रेडमी एक्जियोमी के सभी ओनो फ्लेक्स के बारे में आपको बताया कौन सा किस टाइप का आता है। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसा लगा? आई होप यू वीडियो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और चैनल पे न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ ही प्रेस बेल आइकन जिससे मेरा जो भी न्यू वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। जय हिंद, वंदे मातरम।